So in order to find the median, remember, you are to find first the median group. And for median group, you divide your sigma f by 2, 22.5. 22.5 will not be available in 2, won't be available in 10, but it is available in 25. And 22.5 jo hai wo isme maujood hai ki nahi hai, bataiye. It is available. So ye median group ho gaya. Is it clear or still not clear? Yes, anybody? Very clear. Clear, shabash. Abhi sirf medium rakhi. Forget about the model group. Okay, this median group. How many informations calculate karni? What is the lower class boundary of this median group? Ye pura circle laga lijiye, pata chal gaya ye this is the median group. Lower class boundary is the this one. Am I right? 31.5 is the value of L. And this is N. ठीक है, H क्या होता है? The class width. H is the class width. How much is the class width? 32 to 42. How many values? 11 or 10? 11. 11. Okay. H is 11. देखिए मैं फॉर्मूला आपके सामने लाता हूँ. अच्छा C याद रखिएगा. C is very important to be noted. जहाँ maximum students गलती करते हैं. C means the cumulative frequency preceding the median group. आपका ये है ना median group आपके सामने नजर आ रहा है, इस जो मैंने थोड़ा सा highlight कर दिया है एक लगा के दायरे. तो इससे पहले वाली C लेनी है. C है ना आपका, C का मतलब है cumulative frequency. इस group का आपने CF नहीं लेना, median group का CF नहीं लेना. किसका लेना है C? C लेना है for the group before median group. देखिए मैं आपके सामने before, हाँ उससे एक पहले वाला, तो अब 10 होगा ना. अब आप देखिए यहाँ पे मैं आपके सामने ला रहा हूँ ये फॉर्मूला. हाँ ये देख, दिस इज द फॉर्मूला फॉर द मीडियन. एंड रिमेम्बर दिस इज फॉर द ग्रुप डेटा. अदरवाइज आई टोल्ड यू हाउ टू फाइंड द मीडियन, द मिडिल वैल्यू. ओके, फॉर द अनग्रुप डेटा. Now x equivalence is the symbol for the median. L is the lower class boundary of the median group, plus h is what the class width, f is the frequency of the median group, n is sigma f. I told you the total values in the data by 2 minus c. C is the cumulative frequency of the group preceding the median group, means before the median. And now I'm writing its numerical value from the data from the table. L kya hoga? Lower class width, class boundary, 31.5 I told you. H the class width, 11 abhi aapne dekha tha. F is the frequency of the median group, and C is the cumulative frequency before the median group. Zara dobara main aapke samne table kar raha hu, aur ye zehen mein rakhiye these values, aur zara dekhiye yahan se. Now this is your table. Median group आ गया. इसमें से L क्या होगा? The lower class boundary. This is 31.5. Frequency क्या होगी? F is the frequency of the median. ठीक है. Height क्या है? इन दोनों के दरमियान total values कितनी है? 32.42. H this is 11. And what else you noted? Yes, C. C is the cumulative frequency. In this case is 10 before the median group. I'm telling you before. आपने इसकी अगर लिख दी तो your answer will be negative, और negative गलत हो जाएगा. बार बार बता रहा हूँ, यही बच्चे the same mistake they commit, they forget my words. So you have to keep in mind my words forever. कहीं notes अपने बना लीजिए, write down somewhere. वैसे तो मैंने लिखा हुआ है C is the cumulative frequency preceding the median group. So before that, ठीक है. After getting this data, you just insert these values in the formula. This is your formula, and this is your data that you have collected from the table. Table बनाई इसी दिन के लिए गई थी. So submit these values. L की जगह आपने क्या लिखना है? 31.1. H is your 11. You have put the value of 11. F is your 15. 15 you have written here. N is same as sigma f. Again telling you, N is sigma f. So this 45 divided by 2.
C is the cumulative frequency before the median group, that is 10. बस आगे अब जो चीज मैं आपको थोड़ी देर पहले समझा रहा था, फर्स्ट यू सॉल्व द सेकंड फैक्टर, ये फ्रैक्शनल फैक्टर बाद वाला है, पहले इसको सॉल्व कीजिए और एंड पे आपने लोअर लिमिट ऐड करना है, ये असूल बना लीजिए. मेक इट अ यार्ड स्टिक दैट यू विल ऐड द वैल्यू ऑफ एल जो शुरू में आपने लिखी है, इन द एंड, बिल्कुल एंड पे जाके जब अगला फैक्टर सॉल्व हो जाएगा. यही काम आपने मोड में भी करना है, सेम. अगर इफ यू विल नॉट फॉलो दिस रूल एंड इफ यू विल एड 31.5 in 11 फर्स्ट, श्योरली यू आर गोइंग टू गेट अ रॉन्ग आंसर. पक्का पक्का जीरो नंबर है जनाब, यानी हमें कैलकुलेशन करना नहीं आती, ये तो बहुत बुरी बात है ना. फ्रैक्शन नंबर्स को हाउ टू सिंप्लीफाई, यू मस्ट नो इट वेरी वेल. तो आई एम टेलिंग यू दैट द सेकंड फैक्टर आफ्टर प्लस यू सिंप्लीफाई इट बिफोर एडिंग द फर्स्ट वैल्यू. 11.5, 20, ये आ गया 22.5, माइनस 10, इसको सिंप्लीफाई किया मैंने, बहुत स्टेप बाय स्टेप किया है. जो ये आंसर आया इसको मैंने 11 से मल्टीप्लाई किया, दैट आई गॉट 137.5 डिवाइडेड बाय 15, इसको डिवाइड किया, आंसर आया 9.166. इसको इसमें ऐड कर दें 31 में, अब ऐड करें, अब ये सिंप्लीफाई होने के बाद यू हैव गॉट ओनली वन टर्म. सो वंस दिस इज ओनली वन टर्म विद नो विदाउट एनी फ्रैक्शंस, डेसिमल में है फाइन, ये भी डेसिमल में है, दिस टू यू जस्ट सिम 40.66. ये तो कैलकुलेशन ठीक है ना, चेक कर लें, somebody should verify whether it's okay or somewhere is any mistake committed. Any reply? जी, students are not replying. क्या बात है, आपके marks क्या mute हो गए? सर 40.6 सही है सर. ठीक है ठीक, ओके ओके, बता दिया करें. टू वे ट्रैफिक जो होती है ना अच्छी रहती है. सही आंसर. आई एम हैप्पी दैट योर क्लास इज वेरी पेशेंटली लिसनिंग मी और सुकून से पढ़े. पिछली क्लास में ना थोड़े थोड़े से वो कैरेक्टर्स थोड़े नेगेटिव भी थे, तो उससे वो खराब हो जाता है, माहौल अलग हो जाता है. ओके, नेक्स्ट कौन सा अब हमारे पास आ गया? नेक्स्ट मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी इज मोड. मोड को तो समझते हैं ना, मोस्ट रिपीटेड वैल्यू. ओके, फॉर मोड मोस्ट रिपीटेड वैल्यू जी, मॉडल ग्रुप कैसे ढूंढेंगे? अभी तो आपको मीडियन ग्रुप बताया था ना, मीडियन ग्रुप दिमाग में आ गया ना कि n by 2th observation in CF. Yes, sir. अच्छा, अब मॉडल ग्रुप में बहुत आसान है, डैम सिंपल. यू सी बहुत सारे आपके पास क्लासेस है ना, 6 क्लासेस, उसमें देखिए द ग्रुप विच इज हैविंग द मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी. मैं वापस ले जा रहा हूँ आपको, लुक हियर इन द टेबल. इसमें ये फ्रीक्वेंसी का कॉलम है ना, थर्ड कॉलम इज द फ्रीक्वेंसी कॉलम. सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी किसकी? 15. तो इसी ग्रुप को हम कहेंगे 15. दिस ग्रुप इज द मॉडल ग्रुप. अब जब हम मोड निकाल रहे होंगे तो दिस ग्रुप विल बी द मॉडल ग्रुप. अब ये बाय चांस है, दिस इज ऑल बाय चांस दैट वी आर हैविंग द सेम मीडियन ग्रुप एज वेल द सेम मॉडल ग्रुप. लेकिन ये हमेशा सेम नहीं हो सकता, मे बी सेपरेट अलग अलग होगा, ये भी हो सकता है. ओके, मैं तो आपको जान के ढूंढ के आई विल गिव यू क्वेश्चन जिसमें अलग अलग हो, ताकि अलग क्लास लिमिट्स हो, अलग बाउंड्रीज हो, फ्रीक्वेंसीज अलग अलग हो. ठीक है, मेरी बात समझ गए? यस सर. सेम नहीं होगा, जरूरी नहीं है, मे बी मे नॉट बी. मॉडल ग्रुप इज क्लियर? ए ग्रुप दैट इज हैविंग द मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी, दैट इज कॉल्ड द मॉडल ग्रुप. डन. अब मॉडल ग्रुप की हुई, देखिए इसका फॉर्मूला पहले, हमें क्या क्या चाहिए मॉडल ग्रुप में. वी नीड टू हैव, दिस इज द फॉर्मूला. फॉर्मूला फॉर मोड इज मोड, और मोड में एक्स के ऊपर कैप डालते हैं, दिस इज द सिंबल फॉर मोड. थोड़ी देर हमने पहले भी पढ़ा था ना मोड अनग्रुप डेटा के लिए, तो यू पुट अ कैप ओवर एक्स. ये सैंपल के लिए समझ लें. अच्छा जी, फॉर्मूला इज एल प्लस एफ एम माइनस एफ वन, द सेम फैक्टर नीचे एफ एम माइनस एफ वन प्लस एफ एम माइनस एफ टू आई मल्टीप्लाइड विद एच. अब मैं सबको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, एल क्या है, द लोअर क्लास बाउंड्री ऑफ द मॉडल ग्रुप. अभी मॉडल ग्रुप ढूंढ लिया जिसमें सबसे मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है, उसकी लोअर लिमिट होगी.
FM ये मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी किसकी होती है, हमेशा मॉडल ग्रुप की होती है, तो ये हो गया फ्रीक्वेंसी ऑफ द मॉडल ग्रुप। F1 जो है फ्रीक्वेंसी ऑफ द ग्रुप बिफोर मॉडल ग्रुप, यानी प्रीसीडिंग द मॉडल ग्रुप, और F2 कहलाएगा द फ्रीक्वेंसी ऑफ द ग्रुप फॉलोइंग द मॉडल ग्रुप, यानी उससे नेक्स्ट वाले की, प्रीसीडिंग पीछे वाली और फॉलोइंग नेक्स्ट ग्रुप। H इज द क्लास विड्थ, अभी आपने निकाला हुआ इस डेटा के लिए 11 था, ठीक है, वही जो है कि 31.5 इसकी वैल्यू है। मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी क्या आई थी 15। मैं आपको डेटा की तरफ दोबारा ले जाता हूँ, टेबल में देखिए ये सारी वैल्यूज ये आ गया, ये आपका मॉडल ग्रुप इत्तेफाक से सेम है। इसमें L की वैल्यू क्या होगी, लोअर क्लास बाउंड्री ऑफ द मॉडल ग्रुप, दिस इज 31.5। क्लास विड्थ H जो है 32 से 42 तक दे रहा 11 वैल्यूज, फाइन। F हो गया FM, इसको हम कहेंगे मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी, FM कितना है 15। F1 क्या होगा पीछे वाला कितना 8, और F2 क्या होगा आगे वाला कितना 7। समझ आ गया सबको? अब आइए देखिए, अब आपको पढ़ना अच्छा लगेगा ना जब बात समझ में आती है। अब ये सारी वैल्यूज में इंसर्ट कर दीजिए, फॉर्मूला है आपके सामने। एल की वैल्यू रख दी हमने क्या 31.5, डन। FM अभी बताया आपको A15, माइनस F1 था 8, यही फैक्टर नीचे भी है, प्लस 15 माइनस 7 पिछली वाली जो थी, और 11 इज द क्लास विड्थ। कोई प्रॉब्लम किसी को वैल्यूज को इंसर्ट करना समझ में आ गया, सिलेक्ट करना भी समझ में आ गया? यस सर। मेरा एक सवाल है आपसे, ऑल ऑफ यू कान खोल के सुनो, मुझे जवाब दो, ये दोनों फैक्टर ऊपर नीचे सेम है 15 माइनस 8 और ये भी 15 है, ये फैक्टर कैंसिल हो जाएगा ये ब्रैकेट से ये ब्रैकेट? यस सर। नहीं नहीं सर, हो सकता है सेम है और ऊपर हो जाएगा, ऊपर नीचे है और सेम हो जाएगा? यस सर। सर वो मल्टीप्लाई हो रहा है पहले, कोई लड़का कह रहा था कि नहीं होगा, कौन था वो लड़का? नहीं होगा सर, सेंड नहीं होगा, नीचे वो ऐड हो रहे दोनों। हां वाह, ये लड़के तो अकलमंद निकले, मैं समझता लड़कियां ज्यादा समझदार है। देखो बच्चों, जब बीच में प्लस का साइन होगा तो ये कैंसिल नहीं होंगे, रिमेंबर, समझे? मल्टीप्लाई का होता तो कैंसिल हो जाता, वंस की terms are added, so the factors cannot be cancelled, okay? यानी x plus y upon x, तो x से आप x को नहीं cancel कर सकते, क्योंकि x में y add हो रहा है। हाँ, बता, x y divided by x होता तो फिर x x cancel हो जाता। तो यही मैं कहता हूँ कि जो छोटे-छोटे fundamental concepts होते हैं ना हमारे, ये class 5th, 6th, 7th में पढ़ाए जाते हैं, ये factors को जरा simplify करें, ये कुछ terms हैं। वो लॉज ऑफ इंडिसेस, कौन सा फैक्टर किससे कैंसिल होगा किससे नहीं होगा, तो ये फैक्टर कैंसिल नहीं होंगे। मैंने जान के इसलिए पूछा था, बहुत सारे बच्चे बड़े खुश खुश लिखते भी हैं ठीक ठीक, उसके बाद कैंसिल कर देते हैं, तो गोया बेड़ा गर्क कर दिया उसको। देखिए जनाब, बीच में ये प्लस है ना, ये जो प्लस है, अच्छा पहले फॉर्मूले में प्लस देता हूँ, लिख के भी छाप के भी देता हूँ, बच्चे एग्जाम में क्या करते हैं इस प्लस को मल्टीप्लाई का निशान लगा देते हैं, हो गया ना गलत, टोटल गलत हो जाएगा। कुछ बच्चे होते हैं यहाँ प्लस की जगह माइनस डाल देते हैं, अपनी मर्जी करते हैं। हालांकि फॉर्मूला दिया हुआ है भाई, ध्यान से देख लो पेपर में क्या लिखता है, लिखते वक्त तो बहुत केयरफुल हो जाओ ना। तो दिस शोज ए वेरी कैजुअल एटीट्यूड ऑन द पार्ट ऑफ अ स्टूडेंट दैट ए गिवन फॉर्मूला ही कैन नॉट रिप्रोड्यूस करेक्टली ऑन हिज नोटबुक, तो गलत हो जाएगा, तो फिर इसका तो कोई इलाज नहीं, लुकमान हकीम के पास भी नहीं। नो गुड, केयरफुल रहा करिए हर चीज में, क्योंकि मैथमेटिक्स नीड्स अ वेरी एलिगेंट प्रेजेंटेशन, नीड क्लीन एंड क्लियर। अब जरा सिंप्लीफाई कीजिए स्टेप बाय स्टेप, तो 15 माइनस 8 इज 7, 7 को ऊपर मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, ये 11 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये 7 और यह हो गया 8, 11 7 द 77 और 8 प्लस 7 इज 15, 77 डिवाइडेड बाय 15, ये चेक कर लीजिए मेरा कैलकुलेटर कहीं गलती तो नहीं कर रहा है, 5.133 आ रहा है, somebody should verify yes or no,
जल्दी बताओ भाई, टाइम खत्म हो रहा है. Nobody is answering. Why? It's such a difficult task I have given you to calculate. 77 by 15 is how much? Nobody is having the calculator with him. Bolo. सर कर रहे हैं. 77 डिवाइडेड बाय 15 इज 5.33. सही है. 5.13. तो ऐड किया तो ऐड करके भी आंसर सही है ना. इज ओके और नॉट? यस सर, सही है. तो इज क्लियर? मीन मीडियन मोड इज क्लियर? क्लियर हुआ नहीं हुआ? यस सर. अब आखिरी कौन सा मेजर है बताओ? मेजर ऑफ संडेंडेंसी में लास्ट मेजर क्या है? बोलो बोलो. तो मैं आपके दिमाग का भी चेक करता रहूं ना. अटेंटिव हो, सो रहे हो. आखिरी मीडियन क्या होगा? मिड रेंज. शाबाश. क्या फॉर्मूला लिखा था? ये फॉर्मूला वाज मैक्सिमम वैल्यू प्लस मिनिमम वैल्यू डिवाइडेड बाय 2. यहाँ प्लस होता है और डिवाइडेड बाय 2. अब देखिए, आई एम टेकिंग यू बैक टू योर टेबल. ये इसमें मैक्सिमम वैल्यू कहाँ है? ये आखिरी वैल्यू इन द लास्ट क्लास. दिस इज योर 75. और मिनिमम वैल्यू 10. शाबाश. अब आसान हो गया ना. अब ये देखना भी तो आना चाहिए ना. कुछ लोगों को पता ही नहीं होता क्या है मैक्सिमम क्या है मिनिमम. नाउ यू पुट दीज वैल्यूज इन द फॉर्मूला. तो 75 प्लस 10 डिवाइडेड बाय 2, 85 बाय 2 इज 42.5. डन. Is okay or not okay? Sahi hai sir. Done. Sharp. These are center tendencies are over from my side as far as the group data was concerned. अब मैं आइंदा आपको ग्रुप डेटा दूंगा. घर जाके करोगे ये सवाल ढेर सारे. घर में तो खैर बैठे हो लेकिन मतलब you will go for the practice. Okay, should I proceed now? Yes sir. Okay. अब next हमने पढ़ना है. बताएं आप. बताएं, मैं बता चुका हूँ आपको. सर अनग्रुप्ड होगा ना. हाँ, अब हम क्या कैलकुलेट करेंगे? बोलो ना मेरे बच्चों. वेरिएंस. वेरिएंस एक छोटा सा हिस्सा है उसका. वो किस छतरी के नीचे आता है? वेरिएंस छतरी है मेथड ऑफ वेरिएशंस या मेजर्स ऑफ वेरिएशन. ओके. यस सर. ओके. वो तो उसका एक पार्ट है. वेरिएंस के बाद स्टैंडर्ड डेविएशन भी है, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन भी है, रेंज भी है. ये सब कुछ कहाँ आएगा? मेजर्स ऑफ वेरिएंस. मेजर्स ऑफ वेरिएशन में इसका दूसरा नाम भी सुन लें. वेरिएशंस को हम कहते हैं डिस्पर्शन. लिख इसलिए दिए कि कल को अगर मैंने पेपर में दे दिया फाइंड ऑल द मेजर्स ऑफ डिस्पर्शन तो आप कहेंगे या अल्लाह सर ने तो हमें वेरिएशन पढ़ाया था, डिस्पर्शन तो पढ़ा ही नहीं था, ये क्या पूछ लिया. तो ये इट विल बी जस्ट ए lack of knowledge कि हमें दूसरा alternative नाम पता नहीं है. ठीक है. जैसे शेख रशीद को घर में उसकी अम्मा पुकारती थी शीदे. तो शीदे निकनेम होता है. ठीक है. तो अब जरूरी नहीं है कि अगर आपको निकनेम पता ना हो या असली नाम ना पता हो तो फिर हम पहचाने कि ये बंदा दो है, अलग अलग दो बंदे या सेम आदमी. तो सेम आदमी के दो डिफरेंट नाम भी होते हैं ना. इसी तरह ये भी सेम आदमी वेरिएशन और उसका दूसरा नाम है डिस्पर्शन. ओके. आई हैव टेकन अगेन अ क्वेश्चन फ्रॉम योर बुक. मैंने लिख दिया है, नोट कर लीजिएगा. एक्सरसाइज 3.2 पेजेस 137 एंड क्वेश्चन इज 24. मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ, टाइम खत्म हो रहा है. फिर आपको मैंने एक्सरसाइज के लिए क्वेश्चन भी देने हैं. मर्डर रेट ये क्वेश्चन है. द डेटा रिप्रेजेंट द मर्डर रेट पर 100,000 individuals in a sample of selected cities in the United States. हर उन्होंने एक डाटा कलेक्ट किया है 1,00,000 लोगों में से इतने केसेस हैं जो मर्डर रेट में शामिल हो रहे हैं. तो अब देखिए ये डाटा आपको दिया है, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है. जो डाटा है आपके सामने ये USA का है. यूनाइटेड स्टेट्स में ये कुछ होता है मर्डर रेट. क्लास 5 to 11 उसके अंदर 8 कत्ल हो रहे हैं, 12 से 18 5 कत्ल है, 90 से और ये सारी. ठीक है, टोटल डिटेल हो गई. यहाँ पे ये जो मैंने लफ्ज सर ये जो सर एक्सक्यूज मी सर बोलो बोलो
सर ये जो सर क्लास डिफाइंड एक्चुअली इट इज एजेस ना बिटवीन 5 टू 11 एज बिटवीन 12 टू 18 एज दिस इज द टाइम दिस इज द ओके दिस इज द टाइम अच्छा नहीं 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 ये क्लास एजेस है ना सर ये जी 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 ये तो उसने मेंशन नहीं किया कि डाटा किस क्लास को बना रहा है लेकिन वो कह रहा है मर्डर रेट चल रहा है कि 5 से लेके 11 तक हां मेरे ख्याल है आई होप लॉजिक सर इसके पीछे एज ही लॉजिक लॉजिक यही कहती है बहरहाल उन चीजों के चक्कर उन्होंने ऊपर दिया विद द डाटा रिप्रेजेंट द मर्डर रेट पर 100,000 इंडिविजुअल बस बस सही है ठीक है चलें हमें इस बहस में नहीं पढ़ना है हमने क्लास देख ली फ्रीक्वेंसी देख ली डन और वेजेस ऑफ वेरिएशन में हमें चार चीजें कैलकुलेट करनी है कौन सी चार चीजें होती है वेरिएशन में रेंज वेरियंस स्टैंडर्ड डेविएशन और कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन दिमाग में बिठा ली है ये दिमाग में बार बार मैं रिपीट इसलिए कर रहा हूँ इट शुड स्टिक टू योर माइंड ये नहीं कि एग्जाम के करीब जाके खोल के देखेंगे क्या होता है याद रखिएगा कोफिशिएंट तो सबसे पहले निकालते हैं अब इस डेटा को मैंने कितना कहा था कितने कॉलम्स में चेंज करना है पिछले वाले को हमने कितने कॉलम्स में बनाया था 6 में बनाया था और यहाँ 8 में करना है दो कॉलम्स एक्स्ट्रा और बनेंगे शाबाश बहुत अच्छी बात है हाँ हाँ बिल्कुल ठीक है अब देखिए द गिवन डेटा मे बी रिटर्न With extended required columns as the following table. पहले तो class limit आपको दी हुई है first column is given and the third column is also given. The second column अब मेरा ख्याल है मुझे बताने की जरूरत नहीं है नहीं है ना जरूरत बोलो बोलो क्लास बाउंड्री तो आप समझ आ गई ना पॉइंट फाइव माइनस करना है और पॉइंट फाइव प्लस करना है मिड पॉइंट भी आपको पता लग गया कैसे निकालते हैं इन दोनों को इनको ऐड करो 5 प्लस 11 16 डिवाइडेड बाय 2 एवरेज ले रहा है इसका ओके अच्छा इसके बाद अगला भी इसी तरह किया 30 डिवाइडेड बाय 2 15 दोनों का डिफरेंस कितना है जल्दी बोलो दोनों का डिफरेंस कितना है 8 और 15 का किसने बोला मुझे हैरत हो रही है 15 में से 8 निकालेंगे तो 6 बचेंगे क्या अगर मैं आपको ऐसे नंबर दूं तो क्या होगा 7 का है अब इसमें 7 ऐड कर दो कितना बना 22 इसमें 7 ऐड करो 7 इसमें ऐड करो 29 इसमें 7 ऐड करो 36 इसमें 7 ऐड करो 43 क्लियर हो गया यस और नो यस सर मिड पॉइंट आप सबका है देखो या ऐसा कर लो इसको इसमें ऐड करो ये 86 बना 40 और 46 मिलकर क्या हुआ 86 इसको डिवाइड करेंगे 2 से क्या आएगा 43 आएगा ना ये वेरीफाई भी कर लेना चाहिए कि हम जो कर रहे हैं ठीक है या गलत फिर एज यूजुअल मल्टीप्लाई दीज टू कॉलम्स एफ और एक्स को मल्टीप्लाई कर दिया 88 का 64 15 7 का 75 22 इंटू 7 154 इसको 1 से किया 29 इसको 1 से किया 36 इसको 3 से मल्टीप्लाई किया 129 इस एफ डॉट एक्स वाले कॉलम का हमेशा समेशन लें टोटल कर दें टोटल इज 487 अब आपने कैलकुलेट उठाए और देखें मुझसे कोई गलती हुई चेक कीजिए टोटलिंग देख लें और मल्टीप्लीकेशन देख लें Somebody should keep on calculating. अच्छा अब मैं ये भी बता दूं अगला कॉलम क्या है एक्स स्क्वायर ये एक्स स्क्वायर कहाँ से आया ये एक्स का कॉलम है ना आपके पास मिड पॉइंट का इन दीज वैल्यूज इनका स्क्वायर 487 आया ठीक है ठीक है ओके देन अच्छा अब 8 का स्क्वायर लिया 64 15 का लिया 225 इसी तरह इन तमाम वैल्यूज को स्क्वायर लेते जाएं इसकी जरूरत नहीं है इसको टोटल करने की हमें जरूरत नहीं है डोंट वेस्ट योर टाइम हियर नेवर एवर इन द ग्रुप डेटा हमें जरूरत नहीं है एक्स स्क्वायर को टोटल कर देना अब एक कॉलम बनाना है एफ डॉट एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर का कॉलम ये है और एफ ये हमारा फ्रीक्वेंसी का कॉलम 8 टाइम्स 64 देखो ये ठीक आ रहा है 8 टाइम्स 64 सही है 512 Somebody should keep on verifying. बोले बोले 64 टाइम्स 8 कितना आया बहुत देर लगा रहे हो भाई इतना टाइम लगाएंगे तो पेपर कैसे होगा सॉल्व सर पता नहीं कौन कर रहा था मैं अपने पास कैलकुलेटर रख के नहीं बैठा होना से कर लेता जो कर रहा है वो भी ये सोच रहा होगा कि कोई और कर लेगा ठीक है इनके सारे स्क्वायर ठीक है इनके
जी इसके सारे ठीक है, इनको मल्टीप्लाई करके दिया ठीक है ओके फिर मैं लेकिन ओके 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 जी मेरा डाटा बिल्कुल ठीक बना हुआ है फाइन गुड डन। क्यूम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी यू नो कैसे बनाते हैं, पहली फ्रीक्वेंसी एज इट इज 8 जो है ऐसी लिख देंगे। अब इस 8 में हमने कौन सा नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी ऐड करनी, 8 प्लस 5 कितना हो गया 13, इस 13 में क्या ऐड करना है, 30 में 7 ऐड किया 20 ठीक है, इस 20 में क्या ऐड करना है नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी 1 21 में फिर नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी 22 हो गया, 22 में नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी 3 25 डन है। और मैंने कहा था ना लास्ट वैल्यू वही होगी जो सिग्मा एफ होगा, आ गया। इज द टेबल क्लियर नाउ, ये 8 कॉलम्स का टेबल आपने बनाना है व्हेन एवर यू आर आस्क्ड टू फाइंड द मेजर्स ऑफ वेरिएशन इन केस ऑफ ए ग्रुप डेटा। चलो आगे, पहला आपका क्या है रेंज है, मेथड ऑफ वेरिएशन में रेंज, तो मैक्सिमम वैल्यू माइनस द मिनिमम वैल्यू, आई टोल्ड यू 10 मिनट रह गए जल्दी जल्दी खत्म करते हैं। मैक्सिमम वैल्यू क्या है 46 और मिनिमम वैल्यू क्या है 5, डन 46 माइनस 5 41 रेंज हो गया। क्लियर टू यू सर, एक दफा ना f डॉट x स्क्वायर वाला कॉलम ये आ गया ना, ये आ गया सामने आ गया, वेरिएंस की बात आप कर रही है ना, अभी तो मैंने डिस्कस ही नहीं किया आपसे, ये आ गया आपके सामने स्क्रीन पे क्या नजर आ रहा है ठीक है, वेरिएंस है सर, ये वेरिएंस है ग्रुप डेटा से। अब सुनिए, हमने अनग्रुप डेटा में वहां पे हमारे पास ये एफ नहीं था, ना यहाँ था एफ और ना यहाँ था, अनग्रुप डेटा में फ्रीक्वेंसी नहीं होती लिहाजा ये एफ हटा दें तो वो डेटा बन जाएगा अनग्रुप डेटा के लिए वेरिएंस निकालने का। और ग्रुप डेटा में क्या होता है, हमने जहां एक्स है वहां उसको एफ से मल्टीप्लाई करना है, जहां एक्स है वहां एफ से मल्टीप्लाई करना है, नीचे कोई एक्स नहीं है लिहाजा हमने एफ से मल्टीप्लाई नहीं किया। बात समझ में आ गई? यस सर। वी आर नाउ क्लियर सर, उसमें सिग्मा एक्स आ जाता है डायरेक्ट और सिग्मा एक्स का तो छोड़ दो ना, सिग्मा हमारे लिए इशू नहीं है, सिग्मा तो सिग्मा है, मैंने कहा जहां एक्स नजर आ रहा है एफ, जी सर एफ नहीं होता और मुझे मुझसे सॉरी सर आप बोले सर, सब लोग बोलेंगे तो कोई किसी को नहीं समझ सकेगा ठीक है, जब मैं पूछूं तो आप बताइएगा एक्स कहां भी है वहां पे एफ मल्टीप्लाई के लिए जहां एक्स है, हो गया क्लियर हो गया। नाउ दिस इज द फार्मूला फॉर द ग्रुप डेटा, एफ हटा देंगे तो यही फॉर्मूला बन जाएगा अनग्रुप डेटा के लिए, क्लियर क्लियर सर क्लियर हो गया ओके ओके। एन हमारा क्या होता है, एन मैंने कहा था ना सिग्मा एफ होता है ठीक है, एफ डॉट एक्स स्क्वायर का कॉलम हमने बनाया था अभी जो आप लोग टोटल करके बता रहे थे, किसी बच्ची ने कहा था यही आ रहा है, एफ डॉट एक्स हमने कैलकुलेट किया है 486, इसका स्क्वायर लीजिए, एन हमारा कितना है यही 25 25 × 25 − 1 डन। इसी फॉर्मूले में हमने वो तमाम वैल्यू जो डेटा में मौजूद थी कैलकुलेट की वो डाल दी, इसको मल्टीप्लाई किया ये आंसर आया, इसको स्क्वायर लिया ये आंसर आया, इनको सबट्रैक्ट किया 80,556 आ गया, डिवाइड बाय ये 24 है ये 25 है, 24 × 25 = 600, डिवाइड दिस वैल्यू बाय 600, द वैल्यू ऑफ एस स्क्वायर इज 134.26 डन, दिस इज कॉल्ड द वेरिएंस, क्लियर हो गया ओके टू एवरीबॉडी ओके आंसर भी सही है सर ठीक है सब लोग ठीक हैं, इसको एग्री करते हैं एनी एग्री सर शाबाश। स्टैंडर्ड डिविजन सबसे आसान चीज है, जब वेरियंस पता हो तो स्क्वायर रूट ले लें, मैंने लिख दिया है पॉजिटिव स्क्वायर रूट, इसके साथ माइनस नहीं लेना, और द वेरियंस इज कॉल्ड द स्टैंडर्ड डेविएशन, एस इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ एफ स्क्वायर, आंसर क्या आ गया 11.58 ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं सर ये अंडरस्टूड है, बस सर एक बात पूछनी थी जो सर आपने स्टार्टिंग में कही थी उसको सर यहाँ पे आपने सर शुरू में फर्स्ट क्लास में बोला था कि आप लोगों ने जो ना स्टेप पूरे लिखने, अभी सर आपने देखें कैसे किया हुआ s इज इक्वल टू अंडर रूट s स्क्वायर ठीक है, तो मतलब हमने इस तरह से मतलब जैसे कि मैं अगर डायरेक्ट वैल्यू लिख दूं s इज इक्वल टू 11.587 नहीं नहीं वो ना करें वो ना करें ठीक है, उससे ऐसे लगता है स्टेप जैसे आपने कहीं से देख के लिख लिया या किसी ने बता दिया तो लिख दिया, स्टेप बाय स्टेप करें ये ठीक है क्लियर हो गया सर, ये चीज क्लियर करना चाहता ओके सर ठीक है चले आगे। इसके बाद है हमारा पास आखिरी मेथड मेजर ऑफ वेरिएशन में कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन, अभी पढ़ाया था ना मैंने थोड़ी देर पहले, फॉर्मूला क्या है कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन का, एस अपॉन एक्स बार
इनटू 100, ऐसा आपके सामने है। ये जो आखिरी वैल्यू हमने निकाली आपको स्क्रीन पे नजर आ रही है 11.5, ये मैंने लिख दिया एस की जगह। और एक्स बार भी चाहिए यहाँ पे, ये एक्स बार तो यहाँ नहीं था, तो एक्स बार कैसे निकालते हैं पता है क्या फॉर्मूला होता है एक्स बार का, सिग्मा एफ डॉट एक्स अपॉन सिग्मा एफ। ये भी पिछले डेटा में आपने निकाला है ना सर। अब यहाँ देखिए सिग्मा एफ डॉट एक्स हमने निकाल रखा था, ये आ गया और डिवाइडेड बाय सिग्मा एफ यानी 25 से इसको डिवाइड करें, 487 डिवाइडेड बाय 25 ये आपको क्या देगा x बार देगा। ये वन x बार निकाल दिया 487 बाय 25 ये आंसर आ गया 19.4। ऐसा आप पहले ही निकाल चुके हैं तो फॉर्मूला रखें, ये है फॉर्मूला आपका कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन का s अपॉन x बार, तो s इज 11.587 डिवाइडेड बाय x बार इज 19.48 इनटू 100। हमें 100 से मल्टीप्लाई करके परसेंटेज बनानी होती है, इसको इसको पहले मैंने चलो 100 से मल्टीप्लाई कर दिया और फिर इसको डिवाइड कर लिया, कोई भी मसला नहीं, आप इसको चाहे पहले डिवाइड कर लें बाद में मल्टीप्लाई कर लें, इन बोथ द केसेस योर आंसर विल बी ओके दैट इज 59.48। ठीक है सर, आज का मेरा लेक्चर कितना इंफॉर्मेटिव था, कितनी इंपॉर्टेंट बातें मैंने बताई, बहुत सारे लोग जिन्होंने मिस किया आज का लेक्चर तो सारी उम्र भटते भटते रह जाएंगे जब मैं पेपर में ही सवाल दूंगा। सर एक दफा डेटा वाला वो कॉलम निकालेंगे, मुझे एक चीज पूछनी है। डेटा जिसमें डेटा जो ऊपर इसका दिया हुआ था वो जो कॉलम्स टेबल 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 बनाओ। जी जी सर टेबल जो बनाओ ये आ गई आपके सामने, बोले सर इसमें जो सेवंथ वाला है सेवंथ एफ डॉट एक्स स्क्वायर ये वाला सर ये हाँ ये मुझे पता है। सुने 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 ये एक्स स्क्वायर आपने निकाला जी सर, x स्क्वायर कैसे निकाला, ये कॉलम को स्क्वायर कर दिया बिल्कुल और फिर इसको आप मल्टीप्लाई कर दें f वाले कॉलम से, ये वाला कॉलम है 8 और ये x स्क्वायर 64 * 8 आप देखिए चेक करके 512 आएगा। बोले डन सर, डन है ना, फिर अगला स्क्वायर ये है इसको इस f से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा। ठीक है ठीक है, अच्छा है, पूछा पूछना चाहिए। अब मैं आपको एक्सरसाइज दे रहा हूँ लिखें और फिर आपने होमवर्क ही करना है अच्छी तरह, फिर मुझे मत कहना सर आपने हमें बताया नहीं था, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। और आज के बाद मैं ये चैप्टर 3 तक खत्म कर रहा हूँ, 1, 2, 3 आपके 3 लेक्चर्स खत्म हो गए 3 सब्जेक्ट के अंदर, और नेक्स्ट टाइम मैं आपको प्रायोरिटी पढ़ाऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट और मुश्किल कंसेप्ट है, क्वेश्चन मुश्किल नहीं होते मगर कंसेप्चुअल होते हैं, तो थोड़ा सा दिमाग को ना हाजिर रखकर पढ़िएगा। अच्छा चले अभी ये आप लोग जरा नोट करें एक्सरसाइज जो मैं दे रहा हूं, देखें दो एक्सरसाइजेस हैं लिख लें, एक्सरसाइज 3.1 और पेज है इसका, इसका पेज है 118। इसमें क्वेश्चन लिखिए, इसमें क्वेश्चन लिखिए आप, ट्वेल्व लिख लें, क्वेश्चन नंबर 12 और लिखे क्वेश्चन नंबर 14 आया समझ में, आगे लिखे क्वेश्चन 18 मैं करा चुका हूं आपको, ठीक है क्वेश्चन 18 मैंने करा दिया है, अभी आप कर लीजिएगा आप क्वेश्चन 20, आप इतना भी कर लेंगे ना तो बहुत अपने ऊपर एहसान कर लेंगे। अब आइए एक्सरसाइज 3.2 पेज खोलिए,
137 लिखें, पेज 137 एक्सरसाइज, एक मिनट रह गया, जल्दी जल्दी लिख लें। क्वेश्चन नंबर 6 कीजिएगा, क्वेश्चन नंबर 6, इसमें तीन डाटा दिए हुए हैं और देखें वो क्या कह रहा है। उसके बाद क्वेश्चन 19, से लेकर आप क्वेश्चन 24 तक कर लें, क्वेश्चन 6 और फिर क्वेश्चन 19 से 24 तक। सुन लिया आप सबने मेरी आवाज को? यस सर। कोई कंफ्यूजन?